सब्सक्राइब कीजिए टर्मिटेबल चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप देख सके टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है मीडिया बॉयज। तो फ्रेंड, हमारा सेकंड वीडियो है हमारी सीरीज का जिसका नाम है ओनली फॉर यूट्यूबर्स। तो फ्रेंड, पहली वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि आप कैसे डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं उस प्रीमियम साउंड इफेक्ट्स के पैक को। तो फ्रेंड, उस पैक के अंदर तकरीबन 25 से 35 फिर 40 तक के साउंड इफेक्ट्स हैं। और फ्रेंड, इससे पहले मैंने आप लोगों को बताया है कि जो साउंड इफेक्ट्स है बहुत हाई क्वालिटी के हैं और जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं जैसे कैरी मिनाटी और बीबी के वाइन्स, वही अपने वीडियो को इम्प्रूव करने के लिए इन साउंड इफेक्ट्स को यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, साउंड इफेक्ट्स से आप भी अपनी वीडियो में इंसर्ट करेंगे तो आपकी वीडियो है बहुत हाई डेफिनेशन और बहुत हाई क्वालिटी जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप इन साउंड इफेक्ट्स को देखने के बाद डाउनलोड करना चाहेंगे तो वीडियो के लास्ट में एक आई बटन छोड़ दूंगा ऊपर, आपको जो उस पर क्लिक करना होगा और जो हमारी वीडियो होगी वो ओपन हो जाएगी। यहाँ से मैं साउंड इफेक्ट्स को ओपन कर लेता हूँ। सबको एक साथ करूँगा वरना एक एक करके बहुत टाइम हो जाएगा। सब कॉल क्लिक कर लूँगा यहाँ से और प्ले पे क्लिक कर दूँगा। और फ्रेंड्स, मैं इसे राइट क्लिक करके प्ले पे क्लिक कर देता हूँ। Everybody put your hands in the air. You suck. Dragon Ball. Monster kill. I got a bad feeling about this. Nope. Denied.